नमस्कार साथियों, वेलकम। जैसा कि आपको पता है कि यूपीपीएससी की जूनियर असिस्टेंट 2019 की टाइपिंग शुरू हो चुकी है और आज दूसरा दिन है टाइपिंग का। और कुछ बातें मैंने पहले भी बताई थी और आज भी बता रहा हूँ, उसी के बारे में ये विस्तृत चर्चा है, क्योंकि कुछ लोग यहाँ पे कट ऑफ को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि उनका उसमें नुकसान ही है, मगर यहाँ पे कट ऑफ बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। तो इसलिए मैं यहाँ पे आया हूँ आपको बातें बताने, जिससे आगे हो सकता कट ऑफ में सुधार हो सके। तो आइए बिना देर के शुरू करते हैं अपना वीडियो। आइए, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कुछ लोगों की कट ऑफ 70 के नीचे आ रही है जनरल ओबीसी में, तो वो लोग घबरा रहे हैं बहुत से ज़्यादा कि क्या हमारा सिलेक्शन हो पाएगा। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि कट ऑफ के चक्कर में आप ना पड़ें, आप टाइपिंग टेस्ट निकालिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मेरा ये वादा है। और कट ऑफ जो बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं उसके बारे में यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। वीडियो थोड़ा 5-10 मिनट का ही होगा, ज़्यादा लंबा नहीं होगा, मगर हम यहाँ आपको पूरी जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। कुछ लोग यूट्यूब पे आप लोगों को बता रहे हैं कि मैं सिलेक्टेड हूँ ऑलरेडी और मैं टाइपिंग टेस्ट देने जा रहा हूँ। तो उन लोगों के लिए डेडिकेटेड वीडियो है। अगर मैं आपको बता दूँ, अगर आप उनमें से एक हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर नहीं भी हैं तब भी आप इस वीडियो को देखें और शेयर करें, जिससे ये वीडियो उन लोगों को मिलेगा जिससे वो लोग परीक्षा में टाइपिंग टेस्ट ना जाएंगे, देने नहीं जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं इसमें क्या क्या हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, अगर आप जूनियर असिस्टेंट में ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं, जैसा कि यूट्यूब चैनल में बहुत से चैनलों में ऐसा दिखाया जा रहा है कि मैं ऑलरेडी सिलेक्टेड हूँ और मैं टाइपिंग देने जा रहा हूँ, आइए फतेह करके चलें, कुछ ऐसे ही बता रहे हैं। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा, अगर आप सिलेक्टेड हैं तो आप 2016 के बैच में होंगे। सिंपल सी बात है, 2016 के बैच में अगर आप सिलेक्ट हैं तो आपका प्रमोशन जो है आराम से आपका 5 साल में प्रमोशन हो जाता है। तो ज्वाइनिंग अगर 20 में हुई है, 21 में हुई है, तब भी आप आराम से आप 25-26 तक यहाँ पे प्रमोट हो जाएंगे। और जो लोग इस ख्वाब में है कि मैं नया फिर से नई जॉब पाऊँगा, नए डिपार्टमेंट में जाऊँगा, तो उनके लिए मेरी एडवाइस यही है कि अगर आप नई डिपार्टमेंट मिल भी जाता है, अगर उसमें कोई ऐसा नहीं हुआ कि सही से वहाँ पे भी ऊपरी कमाई नहीं, आप ऊपरी कमाई के लिए ही जाते होंगे, और अगर नहीं आती है तो आप 1-2 साल लगभग पीछे चले जाएंगे प्रमोट होने से। ठीक है, ये तो आपका बहुत बड़ा नुकसान होगा। और अगर आप ऊपरी कमाई के चक्कर में जाते भी हैं, अगर नहीं होती है तो आपको वहाँ तो नुकसान होगा ही, और आप साथ में 2 साल के पीछे भी चले जाएंगे, ये तो आपका बहुत बड़ा नुकसान है। और साथ में अगर आपको ऊपरी कमाई होती है, हाँ, तो तब भी कोई ख़ास यहाँ पे फ़ायदा नहीं मिलने वाला। कोई ग्रुप सी की नौकरी है, कोई ऐसा प्रशासनिक अधिकारी नहीं है कि आपको कोई बड़ी ऊपरी कमाई मिले। तो ऊपरी कमाई के चक्कर में आप नौकरी ना करें, क्योंकि सरकार भी बहुत सख्त है। अगर ऊपरी कमाई करते हुए कोई पकड़ा जाता है तो बहुत से उन पे जुर्माने और सज़ा भी हो जाती है। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आप सिलेक्टेड हैं तो आप कट ऑफ ना बिगाड़ें, क्योंकि कट ऑफ अगर बिगड़ेगी, आप सेलेक्ट होंगे, बाद में आप ज्वाइनिंग भी नहीं लेंगे, डिपार्टमेंट सही नहीं मिलता, तो वो एक सीट जो है वो किसी गरीब छात्र के लिए जो एम्प्लॉयड है उसको मिल जाएगी। तो मेरा मानना है कि आप अभी दूसरा ही दिन है, जो लोग कल दे चुके उनकी बात छोड़ दीजिए, मगर आज से आप लोग सुधर जाइए, क्योंकि आप जिस डिपार्टमेंट में हैं डिपार्टमेंट बेस्ट है, आप उसी में अपना भविष्य तलाशने की कोशिश करें। और हाँ, मैं ये नहीं कहता कि आप जॉब के लिए ट्राई ना करें, ज़रूर करें, मगर पे स्केल बढ़ा के। अभी 1900-2000 जैसे आपकी है, तो आप लगभग 3800, 4200, 4600 ऐसी पे स्केल के लिए आवेदन करें, तो आपका जो है अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर इसी में आप तैयारी करते रहेंगे तो आप आगे तैयारी नहीं कर पाएंगे और आपके लिए बैड लक होगा। ठीक है, आप सोचते हैं कि मैं इसमें मुझे महारत हासिल है तो मैं बार बार इसको एग्ज़ाम निकालूंगा। अभी 1400 वैकेंसी, अगर 100 लोग भी आ जाते हैं इसे,
तो आप समझ सकते हैं कि 100 लोगों का भविष्य बिगाड़ देते हैं आप लोग। और 100 लड़के अगर वो सिलेक्ट हो जाएंगे, उनका एक भविष्य बन जाएगा और आपका कोई बिगड़ने वाला नहीं। आपका बिगड़ेगा ही अगर आप सिलेक्ट हो भी जाते हैं, अगर ज्वाइनिंग ले लेते हैं। अगर नहीं ज्वाइनिंग लेते तब तो कोई बात ही नहीं है। मगर ज्वाइनिंग नहीं भी लेंगे तब भी जो नए लड़के हैं जिनको सिलेक्ट होना चाहिए वो तो बाहर हो ही जाएंगे। तो इस हिसाब से आप इसमें परेशानी उत्पन्न ना करें। तो मेरा सुझाव यही है कि आप लोग, हालांकि मैं आप लोगों से पहले भी बता चुका था कि अगर आप सिलेक्टेड हैं तो आप टाइपिंग टेस्ट देने ना जाएं, क्योंकि वहाँ बेफिजूल का आप टाइम बर्बाद करेंगे, 2 दिन का आप टाइम बर्बाद करेंगे और स्ट्रेस, बहुत से दिक्कतें आपको मिलेंगी। तो मेरा मानना है कि आप टाइपिंग देने ना जाएं, जिससे आप अगले लोगों का भविष्य में थोड़ा सहयोग कर सकें। और ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर नहीं मानना है तो कोई बात नहीं, मगर मेरी एडवाइस यही है, मान जाएंगे तो आपके लिए अच्छा ही होगा। चाहे आप किसी से भी सुन लीजिए, अगर आप डिपार्टमेंट उसी रैंक में हैं, डिपार्टमेंट दूसरा है और 2 साल का आप सीनियरिटी आपकी छूट रही है, तो आपके लिए नुकसान ही है। फिलहाल ऑल ओवर यही देखा जाए, अगर तो आप ऊपरी कमाई के चक्कर में अगर पढ़ते हैं तो नुकसान हो सकता है आपको। और नई हम वैकेंसी के लिए ट्राई नहीं करने को मना कर रहे हैं, ट्राई कीजिए, बड़ी वैकेंसी के लिए ट्राई कीजिए। जैसे अभी PCL, लोअर PCS इनमें ट्राई कीजिए, UPSC निकालिए। कोई ऐसी बड़ी बात नहीं कि आप निकाल नहीं सकते। आप अगर एग्ज़ाम निकाल सकते हैं तो UPSC, UPPCS, लोअर PCS आप निकाल ही सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।